एक छोटी सी चिमटी यानी ट्यूनिंग फोक, इससे हम कैसे पता लगाते हैं कि आपके कानों के अंदर कितनी सुनने की क्षमता बची है। आजकल लोग अक्सर आपने देखा होगा कानों में ईयरफोन लगाकर यूज करते हैं और कंटिन्यूअसली म्यूजिक और साउंड के बीच में हम लोग रहते हैं। धीरे धीरे हमारे कानों की अंदर की नर्व सेल्स डैमेज होने लग जाती है और एक दिन हमें रियलाइज होता है कि हमें कान से काफी कम सुनाई दे रहा है। तो ये ट्यूनिंग फोक कैसे पता लगाता है कि एक आदमी को जो कान से सुनने की दिक्कत है या उसको कितना सुनाई देता है वो आपके कान के ब्लॉक होने की वजह से है या फिर वो कानों की नर्व्स के डैमेज होने की वजह से है। तो ट्यूनिंग फोक एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसको आप ऐसे टच करेंगे तो इसका एक साउंड होता है, टिपिकल साउंड होता है जिसको आप सुन सकते हैं। और इसको ट्यूनिंग फोक 512 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का ट्यूनिंग फोक, दो टेस्ट रिनी टेस्ट और वेबर टेस्ट से हम ये पता लगा सकते हैं कि सेंसरी डेफिसिट है या फिर ये कंडक्टिव डेफनेस है। ट्यूनिंग फोक को अपनी एल्बो पे हिट करके वाइब्रेशन होगी और फोरहेड पे रखेंगे और हम उनसे पूछेंगे कि ये साउंड उन्हें कहाँ सुनाई दे रहा है। यदि वो सेंटर में सुनाई देता है तो इसका मतलब ये है कि दोनों कानों में सुनना इक्वल है। मगर लेकिन यदि उनको कान के अंदर कोई ब्लॉकेज जैसे वैक्स फंस गया है या नर्व रुक गई है, कान में जिस तरफ ब्लॉकेज होगी उनको उस कान में ये बेटर सुनाई देगा। और यदि नसें अंदर की खराब होने लगी, सूखने लगी हैं, तो जिस तरफ वो नसें सूखने लगेंगी उस तरफ उन्हें कम सुनाई देगा। इसके अलावा दूसरा टेस्ट रिनी टेस्ट, उसकी क्या फार्मूला है कि इस टेस्ट के अंदर हम ये मानते हैं कि आदमी का एयर कंडक्शन जो है वो बेटर होना चाहिए बोन कंडक्शन से। वाइब्रेशन को पेशेंट के कान पे चेक करेंगे, जब उन्हें सुनना बंद हो जाएगा तो बता देंगे कि उन्हें अब नहीं सुन रहा है। सुनाई दे रहा है? हाँ जी। अब सुन रहा है? नहीं जी। ये भी इनका पॉजिटिव है। इसका मतलब है कि उनको दोनों तरफ कान की शक्ति ठीक है। तो आप भी ट्यूनिंग फोक से ये चेक कर सकते हैं कि आपके कानों की नस कहीं सूख तो नहीं रही है, कान कहीं से ब्लॉक तो नहीं हो रहा है। दिस इज अ वेरी गुड टेस्ट। मैं डॉक्टर अश्विनी कुमार, न्यूरोसर्जन, करनाल।